एक परसुकून और खामोश सा गांव था जो घने जंगल के दामन में बसा हुआ था। यहाँ हुआ भी धीरे धीरे सांस लेती थी और दरख्त सरगोशियाँ करते थे। इसी गांव में एक नन्ही नर्म दिल लड़की रहती थी जिसका नाम था लोना। लोना बाकी बच्चों से ज़रा मुख्तलिफ थी। जब सब बच्चे धाप में कहकाए लगाते, वो आसमान की विसातों में गम रहती। उसकी आंखों में सितारों की चमक और दिल में कोई पोशीदा राज छिपा होता। क्यों? क्योंकि लोना एक ऐसा राज जानती थी जो उसके ख़ानदान में सिर्फ चांदनी रातों में ज़िंदा होता था। एक ऐसा राज जो सिर्फ खालिस दिल वाले बच्चों को अता होता था। जब वो पूरा गांव नींद की आगोश में जा चुका होता और चांद अपनी पूरी आब वो ताप से आसमान पर जगमगाता, तो लोना की खिड़की के बाहर एक चमकती हुई सीढ़ी नमूदार होती। ऐसी सीढ़ी जो चांदनी से बनी होती, रोशनी से बुनी होती, और वो सिर्फ लोना को दिखाई देती। वो नंगे पाँव, धड़कते दिल और रोशन आँखों के साथ इस सीढ़ी पर चढ़ती, हिम्मत और हैरत से लबरीज। ये सीढ़ी उसे ले जाती सितारों के बाग में, वो बाग जो बादलों से ऊंचा, ख्वाबों से खूबसूरत और रोशनी से जगमगाता था। वहाँ सितारे दरख्तों की शाखों पर खुले होते जैसे फूल, कुछ सुनहरी, कुछ नीले और कुछ दूधिया चमकदार। ये जादुई बाग लोना के सपुर्द था। वो हर रात वहाँ जाकर सितारों को पानी देती, इन पर चांदनी की गर्द छिड़कती और उन्हें प्यार से लोरियाँ सुनाती। गांव के लोग आसमान की चमक देखकर सो जाते, मगर उन्हें ये खबर न थी कि इस रोशनी के पीछे एक नन्ही बच्ची की खामोश मेहनत छिपी है। फिर एक रात आई जब सब कुछ बदल गया। लोना खिड़की के पास बैठी सीढ़ी का इंतज़ार कर रही थी, पर वो सीढ़ी ना आई। दिल में एक अजीब सा अंदेशा जागा। आसमान मध्यम था, सितारे बुझते से लग रहे थे, और गांव के लोग कहने लगे, आज आसमान थका थका सा लगता है। मगर लोना जानती थी कोई गड़बड़ है। वो खामोशी से आसमान की तरफ देखकर बोली, बराहे करम, मुझे जाना है, मुझे उनका ख्याल रखना है। तब एक मध्यम लर्जती हुई रोशनी नमूदार हुई। वो सीढ़ी वापस आई, मगर कमज़ोर, जैसे खुद भी रो रही हो। लोना फौरन चढ़ गई, दिल में एक इज़्म लिए। मगर जब वो बाग पहुंची, वो मंजर उसकी यादों जैसे न था। आसमान धुंधला, सितारे मायूस, और बादलों में अजीब सी स्याही फैल रही थी। बाग के बीच में एक साया खड़ा था, ऊंचा, डरावना और आंखों की जगह खाली धुआं। वो सिरसराया, मैं सितारों को निगलने वाला हूँ। तुम एक पुराने सितारे को भूल गई और अब मैं सारा आसमान खा जाऊंगा। लोना का दिल धड़का, मगर उसने हार ना मानी। वो एक कदम भी पीछे ना हटी। इसकी आवाज़ कांप रही थी, मगर इरादा मजबूत था। मैं सब सितारों का ख्याल रखती हूँ। साया हंसा और एक बादल की तरफ इशारा किया। वहाँ एक कोने में एक छोटा सा सितारा कांप रहा था, मध्यम, बुझता हुआ, जैसे आखिरी सांसें ले रहा हो। लोना दौड़ी, उसने उसे अपने नन्हे हाथों में उठाया। वो सितारा गर्म था, बेकरार, जैसे कोई तन्हा बच्चा जिसे भूल गए हों। मुझे तुम याद आ गए हो। लोना की आवाज़ भरा गई। इसने अपने दिल की आखिरी चांद कतरा निकाला, सितारे पर टिपकाया, और वही लोरी गंगनाई जो नानी उम्मा ने उसे सिखाई थी। ए नन्हे नूर के जगनू, दिल के अंधेरे कर दो रोशन। रात के सुनाट में जगम को चमक उठो तुम फिर से रोशन। ए नन्हे नूर के जगनू, दिल के अंधेरे कर दो रोशन।
रात के सन्नाटे में जगम गो, चमक उठो तुम फिर से रोशन। आहिस्ता आहिस्ता सितारा रोशनी से भरने लगा, फिर एकदम सुनहरी रोशनी से फट पड़ा। धंध चीखी, साया पीछे हटा। नहीं, वो चीखा, तुमने उसे याद रखा। और एक रोशनी की चमक के साथ वो साया गायब हो गया, जैसे कभी था ही नहीं। बाग जगमगा उठा, सितारे मुस्कुरा उठे और चांदनी फिर से महकने लगी। लोना ने उस नन्हे सितारे को बाग के सबसे ऊंचे तने पर रखा। अब वो सबसे ज्यादा रोशन था, रहनुमा सितारा बन चुका था। जब वो वापस नीचे उतरी, सीढ़ी गायब हो चुकी थी। गांव पुरस्कून नींद सो रहा था और आसमान पहले से भी ज्यादा रोशन था। कहते हैं, जब कोई बच्चा आसमान की तरफ देखे और उसे लगे कि कोई सितारा पलकें झपक रहा है, तो शायद वही लोना हो जो कहीं दूर अब भी सितारों का ख्याल रख रही हो।